देखिए दोस्तों, इस भाई ने 3 और 2 लिख करके किस प्रकार तोते की ड्राइंग बनाई है। आप भी अपने बच्चों को ये दिखा करके पेंटिंग बना सकते हो। बहुत शानदार पेंटिंग बनाई है इसने, और इस लाइनों को मिला दिए इन्होंने, और 2 जोड़े में यहाँ पर उन्होंने पैरट बना रहे हैं, तोता बना रहे हैं। तो आप भी अपने बच्चों को बताएं और सिखाएं कि तोते की ड्राइंग ऐसे भी बनाई जा सकती है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद। साम साम रखी बहुत छाती के लगाई मन जित भी गया तेरी याद।